तो गाइस आज मैं कुछ बनाने जा रहा हूँ और बनाने के लिए किचन से अच्छी जगह कोई नहीं होती है। तो चलिए इंग्रेडिएंट इकट्ठा कर लेते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं क्या क्या चीज है हमारे पास जिससे कुछ बन सके। तो सबसे पहले है ये मदरबोर्ड, उसके बाद हम लेंगे एक CPU प्लस GPU और उसके बाद लेंगे हम एक हेवी सा पावर सप्लाई और इसके साथ हम लेंगे कुछ रैम्स। इसमें एक और चीज़ है एक हार्ड डिस्क और हम एक लेंगे ग्राफिक्स कार्ड स्वाद अनुसार। तो चलिए बनाते हैं। तो चलिए इंग्रेडिएंट इकट्ठा हो गए हैं, शुरू करते हैं। तो सबसे पहले लेंगे एक फ्राई पैन और गैस ऑन कर लेंगे और ये सब इंग्रेडिएंट इसमें भाई इतना भी आसान नहीं होता। चलिए बताता हूँ कैसे बनेगा। तो हाय गाइस, दिस इज मोहम्मद तारिक शोएब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल MTS ब्लॉग्स। काफी दिनों के बाद बोला, अच्छा लग रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज के वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि कैसे आप एक पीसी बिल्ड कर सकते हैं और आपके कॉन्फिडेंस को मैं थोड़ा इंक्रीज करूंगा ताकि आप भी बोलें कि क्या MTS तुम भी बच्चों वाले काम करते हो, ये तो बच्चे भी बना सकते हो। तो यही कॉन्फिडेंस आप में थोड़ा जगाऊंगा, आपको मोटिवेट करूंगा और अपने पीसी के अंदर तक घुस करके आपको दिखाऊंगा कि कितनी आसानी से मैंने इसे बिल्ड किया है। और थोड़ी मेहनत लगेगी, थोड़े शांत एनवायरनमेंट की जरूरत पड़ेगी आपको इसमें। अगर आप अपना पीसी बनाना चाहते हैं और आपको कोई दिक्कत आती है तो मुझे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। आपका भाई आपकी मदद करने के लिए हमेशा तैयार है। मैं बताना चाहूँगा कि इस पीसी को बिल्ड करने में मुझे काफ़ी मज़ा आया और इसको बनाने के बाद जो मेरा कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ा है, क्या बताऊँ भाई साहब, सारे पैसे उसी के हैं। खुद से बनाया हुआ पीसी जब आदमी यूज़ करता है उसकी जो खुशी होती है और वो मैंने रियलाइज किया। बनाने के बाद ऐसा लगता है मुझे कुछ है ही नहीं है, तो ये बच्चे भी कर सकते हैं। तो ऐसी कॉन्फिडेंस जगाऊंगा मैं आपको। हाँ यार, MTS सही बोलता था। तो चलिए देर नहीं करते हैं और चलते हैं। दिखाता हूँ मैं आपको कंपोनेंट्स, जो कंपोनेंट्स मैंने इस बिल्ड में यूज किया है। और अगर वीडियो बड़ी हो जाए तो मैं ज्यादा बड़ी वीडियो डालूंगा नहीं अब, क्योंकि आप लोग बोलते हैं ज्यादा बड़ी वीडियो मत डालो। छोटी छोटी वीडियो डालूंगा, कई पार्ट में डाल दूंगा। अपने इस भाई का वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कर दें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए। सो गाइस, जैसे खाना बनाने के लिए इंग्रेडिएंट चाहिए वैसे ही कंप्यूटर बनाने के लिए कंपोनेंट्स चाहिए होते हैं। तो ये सब हैं कंपोनेंट्स जो कि मैंने यूज किया है। तो चलिए इसके बारे में धीरे धीरे बात करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस प्रोसेसर की, जो कि है Ryzen 3 2200G, जो कि CPU नहीं एक APU है। इसमें CPU के साथ साथ Vega 8 का ग्राफिक्स भी इंक्लूड है, इसलिए इसे APU कहते हैं। और इस प्रोसेसर से आप GT 1030 से थोड़ा कम परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं और मैंने भी यूज करने के बाद इसे देखा है। तो और क्या चाहिए भाई, एक CPU 7000 का ग्राफिक्स कार्ड भी इंक्लूड है उसमें, तो सही ही है। इन सब प्रोडक्ट का बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इन सब कंपोनेंट को मैंने अमेज़न से ऑर्डर किया था, क्योंकि यहाँ पटना में इन सब की प्राइस काफी हाई थी। आप यहाँ पटना में SP वर्मा रोड में जाकर के इनके प्राइस पता कर सकते हैं। और इसमें से ये प्रोसेसर तो यहाँ कोई यूज करता ही नहीं है। अरे भाई लोग, इतना अच्छा प्रोसेसर है और इतने कम दाम में ये आपको लो मीडियम सेटिंग पे सारे गेम्स अच्छे फ्रेम रेट पे चला करके दे देगा। और इसमें आप एडिटिंग वगैरह और ऑटोकैड वगैरह आराम से कर सकते हैं। तो भैया, एयरटेल के प्रचार में जो बोलते हैं सब ट्राई करो और फिर बाद में जहाँ से सस्ता लगे वहां से गो फॉर इट। और यहाँ काफी महंगे प्राइस है इन सबों के। इसका प्राइस मुझे लगभग 8000 में पड़ा और इसके साथ एक CPU फैन भी आपको मिल जाता है, जो कि Ryzen की तरफ से है। ज्यादा पावरफुल नहीं है, ना ओवरक्लॉक किए आप इसको चला सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, आप इसको ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं। 3.7 गीगाहर्ट्ज का प्रोसेसर है, जो कि आप 4 गीगाहर्ट्ज तक ले जा सकते हैं इसको। तो ओवरक्लॉकिंग है इसमें, जिसमें ये प्रोसेसर ओवरक्लॉक हो सकता है। वैसा मदरबोर्ड खरीदिए। चलिए नेक्स्ट कंपोनेंट के बारे में बात करते हैं। तो नेक्स्ट कंपोनेंट है हमारा पावरफुल Corsair VS450 वॉट पावर सप्लाई PSU। इसको मैंने YouTube पे सर्च किया, काफी लोगों ने इस पर अच्छा रिव्यू दिया है और इसमें काफी सारे कनेक्टर्स भी हैं जो कि सफिशिएंट है पीसी बिल्ड के लिए। तो
इन सबों के बारे में मैं जब बिल्ड बनाऊंगा तब मैं थोड़ा बहुत इन सबों के बारे में बता दूंगा कौन कहाँ लगता है। हमेशा बोलता हूँ कि इसमें कुछ लव लेटर है, तो इस बार लव लेटर आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा ताकि अच्छे से बिल्ड बन जाए, तैयार हो जाए। अमेजोन पर प्राइस घटती बढ़ती रहती है, तो और भी जगह चेक कर लीजिएगा। इंडी कंप्यूटर्स है और भी काफ़ी जगह है, अपने नियरेस्ट मार्केट में चेक कर लीजिएगा आप लोग। तो कल के वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा कि कैसे इस छोटे छोटे पार्ट्स को मिला करके मैंने एक कंप्यूटर बना दिया। इस वीडियो को देखने के बाद आप भी बोलेंगे कि हाँ, ये तो मैं भी कर सकता था। सो बाय बाय, टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज। Models popping bottles.